दोस्तों देख लो, ये हमारे दोस्त हैं। ये हमारे साथ में रहते हैं। हमारे गांव में और कोई हमारे साथ रहता नहीं, रहना पसंद ही नहीं करता। बोलते तुम वीडियो वीडियो बनाते रहते, तुम्हारे साथ समय बर्बाद करना बेकार है। लेकिन ये देखो, ये हमारी साथ के दोस्त हैं, मित्र दोनों बढ़िया साथ में रहते हैं। एक वो उधर सो रहे हैं, आराम कर रहे हैं। यही लोग मेरे साथ रहते हैं और कोई नहीं साथ देता है। तो आप लोग सपोर्ट करो। ए कहाँ जा रहा हो? हाँ ये देखो, ये बैठ गए। ये देखो काटता नहीं है। ये वीडियो में देखो, इसे ये देखो, वो देखो। हाँ देखो, वीडियो में देख रहा था, बहुत समझदार है ना। वैसे देखो। हाँ